नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल लेन देन न्यूज़ और मैं हूं आपका दोस्त दिनेश महेश्वरी। दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं वीडियो में अच्छी क्वालिटी की साउंड कैसे रिकॉर्ड करें उसके बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, आप भी मेरी तरह यूट्यूबर है तो निश्चित ही तौर पे कभी कभी आपको वीडियो रिकॉर्डिंग के समय साउंड की यानी आवाज़ की समस्या आई होगी। जनरली हम वीडियो रिकॉर्डिंग करते समय या तो बिना माइक के रिकॉर्डिंग करते हैं या फिर जो ईयरफोन में माइक होता उससे रिकॉर्डिंग करते हैं। परंतु जब वीडियो बनाते समय हमारे मोबाइल में दिया गया इनबिल्ट कैमरा इसके लिए सपोर्ट नहीं करता है कि आप अलग से एक्सटर्नल माइक लगा करके रिकॉर्डिंग करें। तो दोस्तों, क्या करना चाहिए आपको? अच्छी क्वालिटी की साउंड के लिए बाज़ार में या ऑनलाइन अगर आप देखेंगे तो कई तरह के माइक उपलब्ध हैं और सस्ता भी है और महंगा भी है। जो आपकी पॉकेट अलाउ करे, जो आपका बजट अलाउ करे, उस तरह का माइक आप परचेज कर सकते हैं। मैं आप ही की तरह पहले सिंपल सादा ये कॉलर माइक है, इससे भी रिकॉर्डिंग करता था। पिछले 1 साल से इसी से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इसमें भी कोई खराबी नहीं थी, बहुत अच्छी साउंड आ रही थी। पर इससे भी अच्छी साउंड के लिए मैंने फिर बोया का YM1 माइक ख़रीदा। ये मैंने ऑनलाइन परचेज किया है अमेज़न से और इसकी ऑनलाइन कीमत जब मैंने परचेज किया था तो करीबन 830 रुपये के लगभग इसकी कीमत थी। बाज़ार में या ऑनलाइन भी अलग अलग प्लेटफार्म पे अलग अलग रेट है, पर जब भी ख़रीदें आप रेट ट्राई कर लें। जो मैंने बताई हो सकता है उससे भी कम हो सकता है उससे ज़्यादा भी हो, लेकिन मैंने जब दोनों तरह के माइक यूज करके देखे, मैं आपको उसका रिव्यू बता रहा हूँ। इस माइक को भी मैंने यूज किया है और इस माइक को भी मैंने यूज किया है। दोनों की साउंड क्वालिटी में बहुत फ़र्क है। एकदम स्पष्ट और बढ़िया क्वालिटी की साउंड के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा बोया का YM1 माइक, BYM1 माइक। या मेरे अनुमान से और मेरे अनुभव से मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी है लेना ना लेना आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। इस माइक की सबसे बड़ी खासियत ये है कि एक तो इसमें करीबन 20 फीट लंबा वायर होता है जिससे आप दूर बैठकर भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और साउंड के बारे में तो जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ, ये वेरी गुड साउंड, बहुत अच्छी क्वालिटी की साउंड रिकॉर्ड होती है। और जो ये सिंपल माइक है, कॉलर माइक, इस माइक में थोड़ी सी समस्या ये है कि इसका वायर बहुत छोटा होता है। वायर छोटा होने के कारण हम अगर दूर खड़े होकर के रिकॉर्डिंग करना चाहें तो उसमें समस्या आती है। साउंड की कोई ख़ास बात नहीं है, साउंड भी अच्छी है, पर बेटर साउंड बोया की BYM1 इसके अंदर है। मैं किसी कंपनी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, न कोई मैं प्रचार कर रहा हूँ, पर मैं आपको सजेस्ट इसलिए कर रहा हूँ अगर आप भी यूट्यूबर हैं तो अच्छी क्वालिटी की साउंड होना आपके वीडियो में बहुत ज़रूरी है। बिना अच्छी क्वालिटी के साउंड के आपका
वीडियो कितना ही अच्छा आपने रिकॉर्ड किया हो, लेकिन वो लोगों को पसंद नहीं आता है। और जिस माइक की मैं आपको बात कर रहा हूँ, उस माइक की वायर लंबी होने के कारण जहाँ अच्छाई भी है इसके अंदर, वहाँ इसकी एक सबसे बड़ी समस्या है कि इतने बड़े माइक वायर को समेटने में थोड़ी समस्या आती है। तो दोस्तों, आपने देखा अभी मैंने आपको दोनों तरह के माइक, सिंपल कॉलर माइक और बोया BY-M1 माइक, दोनों के बारे में आपको मैंने बताया। उम्मीद करता हूँ आपकी जो साउंड की समस्या है रिकॉर्डिंग में, वो इस माइक को यूज करने के बाद ख़त्म हो जाएगी। सबसे बड़ी बात एक और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी आप एक्सटर्नल माइक का यूज करें तो ओपन कैमरा ऐप गूगल ऐप से डाउनलोड करें, क्योंकि आपका मोबाइल में दिया हुआ इनबिल्ट कैमरा, उसमें एक्सटर्नल माइक काम नहीं करता है। इस वजह से आपकी जो कीमत लगा करके आपने अच्छी क्वालिटी का माइक ख़रीदा है, वो भी आपके लिए यूजलेस हो जाएगा। तो मेरी आपको यही सलाह है कि गूगल प्ले स्टोर से आप ओपन कैमरा डाउनलोड करें। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये प्ले स्टोर आपके मोबाइल में भी होगा, प्ले स्टोर यहाँ है। इस प्ले स्टोर में जाइए, ये ओपन कैमरा इस ओपन कैमरा को आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए या डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद इस ओपन कैमरा को आपने खोला, ओपन किया। ओपन करने के बाद में यहाँ पर कोने पे इस सेटिंग में जाइए। ये सेटिंग में जाने के बाद ये सेटिंग खुल गई, आप देख सकते हैं सेटिंग खुल गई। सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पे आ जाइए वीडियो सेटिंग, ये वीडियो सेटिंग। इस वीडियो सेटिंग में जाने के इस पर क्लिक किया। इसके बाद नीचे आ जाइए, यहाँ पर ऑडियो सोर्स दिख रहा है। इस ऑडियो सोर्स पे आप क्लिक कीजिए। ऑडियो सोर्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ मिलेगा एक्सटर्नल माइक सेटिंग करने का, इस पे आप क्लिक कर लीजिए। एक्सटर्नल माइक पे क्लिक करने के बाद अब आप अपने मोबाइल में जो एक्सटर्नल माइक आपने ख़रीदा है उसको लगा लीजिए। उसके बाद आप इस एक्सटर्नल माइक का उपयोग करें, फिर देखिए कि आपके वीडियो में साउंड की क्वालिटी कितनी अच्छी आती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।